राधे राधे गाइस, आपका स्वागत है हर्षवर्धन फ्लूट में। आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ आप अपनी जो हिसिंग साउंड आती है उसको इम्प्रूव कैसे करें, कि उसको मतलब सही करें। ठीक है, तो ज़्यादातर क्या होता है, लोग कैसे बोलते हैं जब फूंक मारते हैं तो उसमें आपका सेंटर में जो ये होल होता है, मतलब यहाँ पे जो होल होता है यहाँ पे वो फूंक नहीं अच्छे से मार पाते। कुछ ऐसे बजाते हैं, ऐसे बजाते हैं हिसिंग साउंड। अगर आपकी हिसिंग साउंड आ रही है तो आप ऊपर की तरफ उसको फूंक मार लो, पर आपको ऐसे नहीं करना है। आपको होठों को इसकी तरफ को लाना है और इसको थोड़ा अपवर्ड करना है और इसको अपने होठों फूंक को डाउनवर्ड डालना है। फिर उसके बाद आपको मैं एक हिसिंग साउंड के साथ सेम गाना एक साथ सुनाऊंगा। उसके बाद देखना अगर अब देखना उसमें क्या क्या अच्छा लग रहा है, आप उसमें कमेंट में बताना। ये था विदाउट हिसिंग साउंड। ठीक है, अब मैं हिसिंग साउंड के साथ बजाता हूँ। आपको अच्छा लगा बताना। उसके बाद आपको क्या बोलते हैं, बाद में या तो आपकी दूसरी गलती होती है कि आपका होल्स कवर ना करना। ठीक है, और तीसरी गलती होती है, पहले मैं आपको होल्स कवर का बता दूं, होल्स पूरे कवर होने चाहिए, थोड़े से भी नहीं खुलने चाहिए। जैसे कि म में खुलता है थोड़ा सा 80%, मतलब हाफ 50%। ठीक है, म बजा तो उसमें थोड़ा अच्छा है ना। उसके बाद म तीर्व भी होता है, वो आपको मैं दूसरी वीडियो में बताऊंगा। तो आप क्या होते हैं, आपकी गलती होती है फ्लूट में जो होल्स होते हैं उसको कवर ना करना। और तीसरी गलती होती है सबसे बड़ी गलती, जिसमें आप क्या बोलते हैं, आपकी गलती होती है उसमें फ्रीक्वेंसी, ब्लोइंग फ्रीक्वेंसी। आपने जैसे कि सारे गा मा पा धा नी सा में आप पहले नीचे से ऊपर जाएंगे तो उसमें आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी ब्लोइंग की, और उसके बाद जब आप सा नी धा पा म गा रे सा से नीचे आएंगे तो आपकी ब्लोइंग फ्रीक्वेंसी कम होगी। तो आपको ऐसे ही कर मैं आपको एक गाना सुनाता हूँ। आपने देखा कि पहले मैंने विदाउट हिसिंग साउंड बजाया, अब मैं हिसिंग साउंड के साथ बजाता हूँ। हार्ड डिस्क वाला गाना है, मतलब क्रिश मूवी का गाना है ये, जो आपने फ्लूट में बजाया था। आपने देखा हिसिंग साउंड के साथ वो कितना बुरा लग रहा है। तो इसलिए हिसिंग साउंड को सुधारने के लिए मैंने आपको अब टिप्स सिखा दी है। अब आप इसकी प्रैक्टिस करते रहिए। तब तक के लिए हरे कृष्णा, बाय बाय।